छोड़ो यार। तुम मानो या ना मानो, मैंने अभी तक कुछ नहीं देखा है। तुमने जिंदगी में सब कुछ किया, इससे तुम्हें कोई फिक्र नहीं कि तुम सिखाने बातें करते हो। मैं जिंदा रहना चाहता हूँ, इसलिए मैं दिन में शीशी पीता हूँ और एक पूरा सिगार ना। गाड़ी में जोतने वाले कौन है? उनका सांस कहाँ से लाओगे? उनकी गाड़ी कहाँ से मिलेगी? अजीब बात है समझ से बाहर। देखिए मोहतरमा, मैं आपके फन की पूजा करूँ और खुशी खुशी जिंदगी के 10 साल आपको दे सकता हूँ, लेकिन घोड़े वो मैं नहीं दे सकता। और अगर मेरा जाना जरूरी हो तो? खातून आली मुकाम डियर लेडी, शायद आपको मालूम नहीं कि ज़रात क्या चीज है। फिर वही पुरानी कहानी। अगर ऐसी बात है तो मैं आज ही मॉस्को जा रही हूँ। मेरे गांव से घोड़े मंगाओ किराए पे, वरना फिर मैं स्टेशन तक पैदल जाऊंगा। यही बात मैं इस्तीफा देता हूँ। अपने लिए दूसरा घर तलाश कर लेना। हर बार नहीं होता है, हर बार घर में बुला के मेरी मौत की जाती है। मैं आपके साथ इस जगह पर खाना भी नहीं रखूंगी। ऐसी गुस्ताखी तो मेरे लिए माफी है। मैं आज ही जा रही हूँ। क्या हो रहा है? सब घोड़े ले आना फौरन। आप किसी को इस तरह इनकार किस तरह कर सकते हो, वो भी इतनी मशहूर अदाकारा को? उनकी मामूली सी ख्वाहिश, मामूली से इशारा भी इतनी खेती से होना चाहिए। ये बिल्कुल नाकाबिल यकीन बात है। मैं क्या कर सकती हूँ? आप मेरी जगह पर हैं, मैं क्या कर सकती हूँ? तुम चलो मेरे साथ, हम अपनी बहन के पास चलते हैं। हम उनसे दरख्वास्त करेंगे वो ना जाए। मैं काबिल बर्दाश्त आप नहीं है। बैठ जाएं, बैठ जाएं, हम आपको ले चलेंगे। कितनी बुरी बात है। हाँ बहुत बुरी। मैं उनसे आराम से बात करूंगा, वो नहीं जाएंगे। कैसे अजीब लोग हैं। तुम्हारे शौहर की भी ठुकाई होनी चाहिए, लेकिन होगा ये कि वो बूढ़ा उसकी बहन से माफी मांग लेंगे। देख ले भाई, उसने वो गाड़ी वाले घोड़े भी दूसरे घोड़ों के साथ खेतों में भेज दिए हैं। रोज रोज यही मसला खड़ा हो जाता है। मैं परेशान हो जाती हूँ, मैं बीमार हो जाऊंगी। मुझे देखिए मैं किस तरह काम करूंगी। वो मिजाज है, मुझसे अब बर्दाश्त नहीं होता। यार यवगेनी, हे अजीज मुझे थाम लो। वक्त निकला जा रहा है, अब हम जवान नहीं रहे। सांप और चोरी को खत्म करो। उनके इसमें तो झूठ बोलना बंद करो। मैं 55 साल का हूँ, अब मेरे लिए अपने आप को बदलना मुश्किल है। मुझे मालूम है तुम मुझे क्यों धुतकारो। मुझे मालूम है मेरे अलावा तुम्हारी जिंदगी में और भी होते हैं। तुम सबको एक वक्त में नहीं अपना सकते, मैं सब जानती हूँ। माफ करना, मैं बहुत तकलीफ होते जा रही हूँ। नहीं नहीं, ऐसी बात ना करो। हर सबकी आंख में जल रही हूँ। तुम एक डॉक्टर हो, सारी रिपोर्टों को नजरअंदाज नहीं कर सकते, समझती हूँ। वहाँ अंदर क्या हो रहा है? वो रो रही हैं, उनके भाई पर दमे का दौरा पड़ गया है। ये देखिए, शुक्रिया। कितनी खूबसूरत फूल है। मुझे दे रहे हैं? कितनी अजीब बात है। एक मशहूर मुसन्निफ जिसके गैर मुल्की ज़बान में तर्जुमे होते हैं, जिसकी तस्वीरें छपती हैं, वो सारा दिन मछली पकड़ने में सर्फ करता है और वो 2-4 मछलियां पकड़कर खुशी से पागल हो जाता है। तुम अकेली हो? हाँ, मैं अकेली हूँ। इसकी क्या मायने? आज मैंने एक शर्मनाक काम किया। मैंने किसी गर्ल को गोली से हलाक कर दिया और मैं इसे तुम्हारे कदमों में रख रहा हूँ। तुम्हें क्या हो गया है? इसी तरह मैं खुद को भी गोली